रिलैक्स रिलैक्स, बस बस बस। रिलैक्स, बस बस रिलैक्स, ढीला छोड़ो। बहुत बढ़िया, बिल्कुल नहीं है। आपकी ये लेग लेंथ भी कम है। ये फेस डाउन करना। ये करना है ना, ये इसमें भी किसी भी तरह की प्रॉब्लम, नो प्रॉब्लम। खड़े होना है। ऐसे करके आप ठीक है, जोन से बैठ रहा हूँ सामने पे करो। ऐसी सांस लीजिए, मैं लीजिए, टेक अ डीप ब्रीथ, रिलैक्स। सांस लीजिए, एक साइड से आइए, एक साइड से, एक साइड से आइए, एक साइड से आइए, एक साइड से, थोड़ा सा इस वाला पैर को सीधा रखना, थोड़ा सा आगे और हल्का सा और आओ, इस पैर को ऐसे रखना, वेरी गुड, ऐसे ऐसे घूमना, कमर में घूमना, लेटे रहो, थोड़ा सा अंदर इधर से, कमर से और हाथ ऊपर देखो, हाथों में हाथ ऐसे, एक चीज़ ऐसी रहनी चाहिए, हाथों में हाथ ऐसे मिला, सेम पोजीशन, ऊपर देखो, ऊपर अपना हाथ में हाथ मिलाओ, पकड़ लो, अपना हाथ सीधे नहीं, पकड़ लो आराम से, वेरी गुड। समझ आया? इसी साइड बैठिएगा। आ रहा हूँ अंकल, बैठिए बाहर।
पीछे आओ, पीछे आओ, पीछे आओ। Relax, relax, hold the neck, relax, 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 relax. बस, बस, बस। Relax, बस, बस, relax, ढीला छोड़ो। बहुत बढ़िया। उठ के बैठो। मेरे पास बताओ यहाँ लग है नहीं है नहीं ठीक हाँ ये दबा रहा था ना अभी कहीं गलत तो नहीं दबा रहा हूँ नहीं बिल्कुल नहीं है ना वेरी गुड लेट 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 ये बोलो बिल्कुल आओ थोड़ा और उसके बाद पीछे